अस्सलाम वालेकुम गाइस, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे भाई। ये देखो, ये बड़ा बॉक्स रेडी हो रहा है इसे। अब ये खाली आप दिखा रहा हूँ जगह ये कि यहाँ से यहाँ तक होने का, अगर बोल के ये पूरा चक्कर को रेडी कर रहा हूँ इसे। इंशाअल्लाह सुबह से ये बड़ा वीडियोस बनाऊँगा, कम से कम एक 10 मिनट के अंदर इंशाअल्लाह एडिट करके डालूँगा। ये दीवार दिख रही है ना, ये डोर से लेकर दिखा रहा हूँ, देखो ये डोर से लेकर ये दीवार तक, और ये सज्जा दिख रहा है देखो ऊपर, वो सज्जे के नीचे तक। और उसके बाद उसका लाफ्ट होता है ऊपर से, वो लाफ्ट भी रेडी करना है इंशाल्लाह। इसलिए ये पूरा सेटिंग कर रही है इसे लाफ्ट के नीचे। देखो ऐसा रख के सेट कर रही है इसे।